मैं आपको 1 से 7 जनवरी यानी कि जनवरी का फर्स्ट वीक 2016 के करंट अफेयर्स के बारे में बताऊंगा। ये चुने हुए कुछ करंट अफेयर्स हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वन लाइनर क्वेश्चन के रूप में। तो शुरू करते हैं। श्याम बेनेगल को सेंसर बोर्ड सुधार समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। महारत्न कंपनी भेल के बोर्ड निदेशक रहे अतुल सोबती को अब चेयरमैन और प्रबंध निदेशक का पदभार दे दिया गया है। इससे पहले इस पद पे बी प्रसाद राव थे। ग्रैमी अवार्ड विजेता गायिका नताली कोले का निधन हो गया है। 2 जनवरी से पीबीएल यानी कि प्रीमियर बैडमिंटन लीग की शुरुआत होगी, जो कि इससे पहले 2 साल पहले ये आईबीएल के नाम से था, इंडियन बैडमिंटन लीग के नाम से। इस लीग में 2 खिलाड़ियों इंडिया की साइना नेहवाल और मलेशिया की ली चोंग वेई को $1 लाख में खरीदा गया। साइना नेहवाल को वॉरियर्स ने खरीदा, जबकि मलेशिया की ली चोंग वेई को हैदराबाद ने खरीदा। इसमें 6 टीमें भाग लेंगी। और नेशनल टी20 टूर्नामेंट सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का शुभारंभ हुआ 2 जनवरी से। पठानकोट एयरफोर्स बेस पर आत्मघाती हमला इसी वीक में हुआ। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई के पूर्व महासचिव कॉमरेड ए.बी. वर्धन का निधन हुआ। बीपीसीएल ने इस वर्ष अपना स्थापना दिवस पर एनर्जाइजिंग भारत अवार्ड की घोषणा की। 24 जनवरी को बीपीसीएल के 40 वर्ष पूरे हो रहे हैं। पद्मश्री विजेता अरुणिमा सिन्हा ने दक्षिण अफ्रीका के अर्जेंटीना की चोटी अकांकागुआ चोटी को फतह किया। इस उपलब्धि से अरुणिमा एवरेस्ट समेत विश्व की सबसे ऊंची 5 चोटियों को फतह करने वाली बन गई। आपको याद दिला दें, अरुणिमा सिन्हा एक विकलांग महिला है। फिर अगला चलते हैं। भारत और फ्रांस के थल सेना के बीच संयुक्त युद्धाभ्यास शक्ति 2016 जनवरी माह के दूसरे सप्ताह में होगा। सऊदी अरब ने शिया धर्म गुरु शेख निम्र अल निम्र को मृत्यु दंड दे दिया, जिस पे बहुत बवाल हुआ। आपको पता है, आजकल न्यूज़पेपर में ये सुर्खियों में बना हुआ है। ईरान बहुत ही नाराज है इस फैसले से। थार के रेगिस्तान में पोखरण फायरिंग रेंज में पिनाका मार्क II का सफल परीक्षण किया गया। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता व 3 बार बनारस के सांसद रहे शंकर प्रसाद जायसवाल का निधन हो गया। भारत ने अफगानिस्तान की टीम को 2-1 से हराकर सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप जीता। भारत ने रिकॉर्ड 7वीं बार खिताब पर कब्जा जमाया। इंग्लैंड के ऑलराउंडर बने स्टोक्स ने टेस्ट मैच में सबसे तेज 250 रन बनाए। उन्होंने 198 गेंदों पर 258 रन बनाए। यह मैच साउथ अफ्रीका के विरुद्ध था। श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष तिलंगा सुमतिपाल बने। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने 5 प्रमुख विधेयकों को मंजूरी दे दी। ये 5 विधेयक हैं: मध्यस्थता एवं सुलह संशोधन कानून, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति संशोधन कानून, इसमें अत्याचार रोकथाम है। वाणिज्यिक कोर्ट, चौथा वाणिज्यिक डिवीजन एवं हाई कोर्ट की वाणिज्यिक अपील डिवीजन कानून,
5वां, परमाणु ऊर्जा कानून और बोनस भुगतान संशोधन कानून। परमाणु ऊर्जा और कानून और बोनस भुगतान, इन दोनों में संशोधन हुआ है। परमाणु ऊर्जा जो है 1962 का कानून था। अगला करंट अफेयर। इजराइल वेबसाइट यरूशलम 29 द्वारा कराए गए सर्वे में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को पर्सन ऑफ द ईयर चुना गया। दूसरे स्थान पर जर्मनी की चांसलर एंजेला मार्केल और तीसरे स्थान पर इजराइल की प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हैं। इजराइल में पहली बार गांधी के नाम का गोलचक्कर बना है। गुजरात के कच्छ जिले में पहली सौर और नक्षत्र वेधशालाएं बनने के लिए 12 करोड़ रुपए की लागत वाली योजना के लिए रास्ता साफ हो गया है। आवर्त सारणी में 4 नए तत्व जिनके एटॉमिक नंबर है 113, 115, 117, 118 की खोज होते ही 7वीं पंक्ति अब पूरी हो गई है। पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश व इलाहाबाद हाईकोर्ट के न्यायाधीश रहे न्यायमूर्ति R.S. धवन का निधन हो गया है। उदय स्कीम में शामिल होने वाला झारखंड पहला राज्य बन गया है। ऑस्ट्रेलिया ने बांग्लादेश में होने वाले अंडर-19 क्रिकेट वर्ल्ड कप से हटने का फैसला किया है। देश के 38वें मुख्य न्यायाधीश रहे सरोज होमी कपाड़िया का 68 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स ने 10 से 18 साल की आयु के बच्चे के लिए एक विशेष खाता ओरिएंटल युवा खाता की शुरुआत की। मुंबई के स्कूल क्रिकेट टूर्नामेंट में 15 साल के किशोर प्रणव धनावड़े ने अंतर स्कूल टूर्नामेंट में 323 गेंदों पर 1009 रन बनाकर इतिहास रच डाला। आमिर खान अब केंद्र सरकार के पर्यटन विभाग के सरकारी अभियान अतुल्य भारत के ब्रांड एम्बेसडर नहीं रहे। माना जा रहा है कि ये जो असहिष्णुता का बयान दिए थे उसी कारण से इन्हें हटाया गया। आडवाणी और यशवंत ने शत्रुघ्न सिन्हा की आत्मकथा एनीथिंग बट खामोश का विमोचन किया। भारतीय निशानेबाज अपूर्वी चंदेला ने स्वीडिश कप ग्रांड प्रिक्स टूर्नामेंट में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में विश्व रिकॉर्ड 211.2 ये चीन की ओलंपिक स्वर्ण विजेता वाई सिलिंग के द्वारा बनाया गया 211 अंक को ध्वस्त करते हुए स्वर्ण पदक बने नाम किया। चीन की ओलंपिक स्वर्ण विजेता वाई सिलिंग ने 211 अंक प्राप्त किए थे, जबकि अपूर्वी चंदेला ने 211.2 और इसी स्पर्धा में स्वीडिश कप ग्रांड प्रिक्स में लगातार दूसरा स्वर्ण पदक जीतकर इन्होंने लगातार दूसरा स्वर्ण पदक जीतकर इस बार वह 10 मीटर ट्राई सीरीज जीती और इन्हें शूटर ऑफ द टूर्नामेंट घोषित किया गया है, महिला और पुरुष वर्ग दोनों में। मुद्रा को बैंक में तब्दील करने के प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। प्रस्ताव के मुताबिक नए बैंक का नाम अब मुद्रा स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट बैंक ऑफ इंडिया बैंक होगा। करीब 2.5 लाख यानी कि 2.5 लाख अनुसूचित जाति जनजाति और महिला उद्यमियों को बैंकों के जरिए मदद उपलब्ध कराने के लिए स्टैंड अप इंडिया स्कीम को भी मंजूरी दे दी गई है। सिडबी ने इसके लिए 10,000 करोड़ रुपए का रिफाइनेंस करेगी। भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान FTII के अध्यक्ष गजेंद्र चौहान को बनाया गया है। जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री मुफ्ती मोहम्मद सईद का निधन हो गया है। इसके बाद इनकी जगह पर अब महबूबा मुफ्ती मोहम्मद सईद इनकी बेटी को वहाँ का CM बनाया जाएगा। क्वांटिको में अभिनय के लिए प्रियंका चोपड़ा को पीपुल चॉइस अवार्ड 2016 दिया गया। क्वांटिको एक अमेरिका का सीरियल है
टीवी सीरियल है जिसमें भारत की पूर्व मिस वर्ल्ड प्रियंका चोपड़ा ने अभिनय किया है, जिसके लिए इन्हें पीपुल चॉइस अवार्ड मिला है। तो थैंक यू। ये था जनवरी फर्स्ट वीक का करंट अफेयर।